हाय बच्चों। बच्चों आप सब लोग कैसे हैं? बच्चों इस चैनल पे आप सभी का स्वागत है। बच्चों आज हम लोग सीखेंगे A to Z अल्फ़ाबेट्स बर्ड्स नेम। चलिए बच्चों हम लोग शुरू करते हैं वीडियो। ए फॉर अल्पाइन चोग, नेक्स्ट बी फॉर ब्लू जॉय, नेक्स्ट सी फॉर कैनरी, नेक्स्ट बच्चों डी फॉर डव, ई फॉर ईगल, नेक्स्ट एफ फॉर फिंच, नेक्स्ट बच्चों जी फॉर गला, H for hummingbirds, next I for Indian ruler, J for Jaya sparrow, next K for kiwi, next L for loon, next बच्चों M for मैना, नेक्स्ट बच्चों एन फॉर नाइटिंगेल, नेक्स्ट ओ फॉर आउल, नेक्स्ट बच्चों पी फॉर पपीहा, क्यू फॉर क्वेल, नेक्स्ट आर फॉर रावण बर्ड्स, नेक्स्ट S for Saras, next T for Taiwan birds, U for upland goose, next V for vulture, next W for woodpecker, next X for jolims, next Y for yellow warbler, next Z for zebra finch। बच्चों आज हम लोगों ने सीखा बर्ड्स नेम। बाय बाय।